यदि P अनुपात Q बराबर 11:19 हो, AB रेखा CE के समांतर हो, तो P Q तथा R के मान क्या है। ये जो साइन है समांतर का है, तो AB रेखा CE के समांतर है। हमें कोण P, कोण Q और कोण R के मान ज्ञात करने हैं। जब भी कोई संख्या अनुपात में दी जाती है तो हम अनुपात को हटाते हैं और गुणा में x लगा देते हैं। अनुपात को हटाने का तरीका क्या है कि उसके गुणा में x लगा दो। तो P का मान यहाँ से 11 है, कोण P का मान 11 है, अनुपात को हटाएंगे, गुणा में x लगाएंगे तो 11x हो जाएगा। Q का मान 19 है, अनुपात को हटाएंगे, गुणा में x लगाएंगे तो 19x हो जाएगा। और ये कोण हमें दिया गया है, कोण B का मान 90 डिग्री दिया हुआ है। तो हम त्रिभुज लेते हैं ABC, त्रिभुज ABC में हम जानते हैं त्रिभुज के अंदर वाले तीनों कोणों का योग 180 डिग्री के बराबर होता है। तो अंदर वाले तीनों कोणों को जोड़ लेते हैं, P प्लस 90 डिग्री प्लस Q, इनका जोड़ 180 डिग्री के बराबर होगा। P का मान हमें दिया 11x प्लस 90 प्लस Q का मान हमें दिया 19x बराबर 180 डिग्री। तो 11x में 19x जोड़ेंगे 30x बनेगा। तो 30x और प्लस में 90 है, ये 90 उधर जाएगा तो माइनस का 90 होगा। तो 180 में से 90 घटाएंगे तो 90 आएगा। 30x का मान 90 है, x का मान निकालना है, तो ये 30 गुणा में उधर जाएगा तो उसके भाग में चला जाएगा। तो 90 में 30 का भाग देंगे तो ये आएगा, 0 से 0 कैंसिल, 9 में 3 का भाग देंगे तो 3 आएगा। x का मान 3 है, हम यहाँ पर रखें तो कोण P का मान आ जाएगा 11 गुणा x का मान कितने 3, तो 11 3 33 डिग्री इसका मान होगा। 19 गुणा x का मान 3, 19 3 57, तो इसका मान 57 डिग्री होगा। P और Q का मान तो हमने निकाल लिया, हमें R का मान निकालना है। इसमें हमें क्या दिया था, AB जो रेखा है वो CD के समांतर है। अगर हम इस रेखा को आगे बढ़ाएं तो इस तरीके से ये रेखा बनेगी और ये इसकी क्या बनेगी, तिर्यक रेखा बनेगी। ये तिर्यक रेखा है। जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तो एकांतर कोण बराबर होते हैं। तो यहाँ पर P का मान कितना है 33 डिग्री, तो हम यहाँ पर 33 रख लेते हैं। तो ये वाला जो पूरा कोण होगा ये और ये R, ये दोनों एकांतर कोण है और ये बराबर होंगे। R का मान इस पूरे कोण के बराबर होगा और ये पूरा कोण क्या है, इन दोनों का जोड़ है। 33 और 32 में जोड़ेंगे, R का मान किसके बराबर होगा, 33 प्लस 32, 33 में 32 जोड़ लीजिए तो ये 65 डिग्री आएगा। तो R का मान 65 डिग्री होगा।